Let's hear it. There is a fire where in the cold sea. I want myself to. Making spirits bright. What fun! These smaller ones are most important. They will help to light the fire. Okay. And we want some space so that there would be some air to pass. Okay. Now can I have the newspaper, please? ये रहा. Later. First you do your job like a soldier. You can sit later. Your sister. Don't tell me what to do. Look, I'm putting it from here, under it. Even I am putting it. Gently. Now when the fire will start lighting up, we need to add more paper. So you prepare the bomb. Make a nice hard ball this time. Hard ball. Keep the balls with you. Keep the fuel here. These are the bombs. Hold it. Arey, No. don't be a baby. Nothing will happen. Relax. It's not a bomb. Drop it. Good. Now let's wait and watch. Can I have that stick, please? The longer one. Thank you. Come around. Come around. Come around. I also want to put. No, I'm not putting, darling. Relax. Wait. Now it's time to drop the bombs and then I will say. So guys, finally आग लग गई है और हम यहाँ पे आग के सामने बैठे हैं और अच्छा लग रहा है गरम गरम ठंड में. देख सकते हैं अगस्त्य ने खूब मेहनत करी आग जलाने के लिए. अगो लोग, पापा विल हेल्प यू. अच्छा यहाँ पे रखो. So I got a firewood. Yes. Oh, the fire is going out. The fire is going out. Yes, this will burn fast. Agu is a little helper. Agu. Wait. Let it burn now. No, don't drop the bomb now. Then when I drop it, There's a time for it. no, you sing it. First you say, then I will Which say. one? There is the fire when in the cold, that one. Sing now. No, There is. I will follow you. There is a fire we are Again, sit down. Let's hear it. There is a fire where in the cold sea. I want myself to sleep and put the fire. It's on that fire, the wood that is real. Yes. There's the fire now you sing day. There is a fire right in the cold. And Now can put the bomb. Bells of bottle ring, making spirits bright. what fire it Is to write a spring song tonight. No. Hey, jingle bell, jingle. It's done. Okay, now it's your turn to sing a song. No, you say. No, it's your I will turn. say. Now, eeny, meeny, miny, moe. Which song shall I sing? I don't know. Yes. Hindustan, Meri Shan, Meri Shan, Hindustan. Turururururu. You don't sing. Okay, Agu will sing only. Eeny, meeny, miny. Now it's Papa's turn. We both sang. No. Eeny, meeny, miny, moe. Which one I shall choose? I don't know. You. Papa's turn. Your turn. Your turn. Your turn. I heard you the first time. You don't have to shout. You sing after me. Ucha. It's my song. Papa's I shall choice. choose. Shall I sing? Yes. You will follow me? No. Then? I just listen. Okay. बड़े अच्छे लगते हैं ये धरती ये नदियाँ ये रहना और सिंग आसमां और तुम
हम तुम कितने दूर What हैं, happened? कितने पास है चांद सितारे. Next song. चलो, you do Eeny Meeny Miny Moe to all of us. The next day. हाय एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग. आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड. हम भी अच्छे हैं. तो आज हम अगस्ते की पेरेंट टीचर मीटिंग में गए थे और वहाँ पे बस इसके स्कूल जाकर आए हैं और जो इसके जो टेस्ट हुए थे उसका रिज़ल्ट था और इसका ना एनुअल फंक्शन होने वाला है, तो उसकी जो भी डिटेल्स थी वो स्कूल में दी. सो यस, हम मेरे साथ शौर्य भी गया है, शौर्य भी है. तो रास्ते में इन बच्चों को पार्टी करनी थी तो हम आए हैं मैकडी खाने. लोग लेट्स गो, चलो खाते हैं, भूख लगी है बहुत तेज. मम्मा फिर क्या? उसके बाद हम वहाँ पर गेम में जाएंगे. ओके लेट्स गो. चल चल शौर्य. तो मुझे शौर्य बता रहा था कि क्या हो गया, रेनोवेट हो गया. तो देखते हैं क्या रेनोवेशन हुआ है. ओह, हैप्पी मील भी है. सही हो गया यार. मम्मा ये कैसे करती है? चल ऑर्डर कर. चिकन नगेट्स और बर्गर. एक चिकन नगेट्स कर दे. 6 पीस नहीं, है. 6 पीस. आप आइसक्रीम मत खाओ. कुछ मफिन या कुछ है क्या? नहीं है. 3 2 2 देना पीछे 3. अरे यार बैठ जा तू, लड़ाई करने वाला. लड़ाई करता है बस ये लड़का. भूख लग रही है बहुत तेज. मुझे भी लग रही है. कंट्रोल फास्ट सर्विस हो गई. जल्दी दे देते हैं. बर्गर किंग की स्पीड पर मैं अच्छा बर्गर किंग के लिए बर्गर बहुत भूख लग रही है. नाटक देखना इसका. किंग ने कहा रेनोवेट कराया है. इसने अच्छा कर लिया. बहुत भूख लग पैसे वो रही मिल रहे हैं ना से. ये आइसक्रीम मशीन सही नहीं करा रहे यूएस में लाइक यम्मी. खाओ. वो गरम बहुत गर्म है इससे. मुझे बहुत तेज भूख लगी थी यार. वापस खाओ. तो गाइज़ खाना वाना खा चुके हैं हम. अब मैं वेट कर रही हूँ. शौर्य ना आइसक्रीम लेने गया है, तो बस अब घर जाएंगे. और मेरा लंच टाइम अभी चल रहा है ऑफिस का. बस लंच टाइम फिनिश हो जाएगा तब हम जाएंगे ऑफिस. है क्या? ये तो कह रहा है कि नहीं खाना, मेरे को खानी पड़ेगी. अच्छा हो मैंने स्मॉल ऑर्डर करी थी. ऐसे ही करता है, ऑर्डर कर देता है और खाता नहीं है. बर्गर भी पूरा नहीं खाया. मम्मा मुझे ना आसमानी टमाटर भी. हाँ बाहर आने मुझे. ठीक है. मम्मा मुझे ट्रांपोलिन में टॉयलेट खेलनी है. ठंडी है. बहुत ठंडी लग रही है. हैं? बहुत ठंडी लग रही है मुंह में. मम्मा सुनो, मैं वो तो फ्रेश मशीन से निकलती है. मम्मा सुनो. ये देखो कितनी स्टिकी है. बेटा इट्स टू कोल्ड, आप मत खाना. बहुत जमने की चॉकलेट होती है स्टिकी इसके होती है. बहुत ठंडी है. ठंडी कैसे? मशीन से निकलती है. हर एक चीज की मशीन है मेरे पास. बेटा बहुत ठंडी है. आपको टेस्ट करनी, थोड़ी सी टेस्ट कर लो. ठीक है. हाँ ठीक है. ठीक है. हाँ मम्मा मुझे ट्रांपोलिन में खेलना है. नहीं प्लीज इसको तो लिक्विड बना दो और ठंडी हो जाएगी. प्लीज. अब हम संडे को गए थे ना ट्रैम्पोलिन पार्क. अगले संडे चले जाओ. अब नेक्स्ट संडे मम्मा ने बोला था ना, ऐसे नहीं करो. मम्मा सेड ओनली फॉर मैकडी. हम आ गए मैकडी. फिर मैगी क्या होता है? मम्मा के साथ रुको.